एक तोता सेब के पेड़ पर रहता है और सेब खा रहा होता है। तभी वहां एक शिकारी आता है और तोते को गोली मारकर गिरा देता है। तोता जमीन पर गिर जाता है और जब वह बेहोश हो जाता है, शिकारी यह सोचकर कि तोता मर गया है, वहां से चला जाता है। तभी यह सब एक दयालु कबूतर देखता है और बहुत तेजी से दौड़कर तोते के पास आता है। तोता कबूतर से मदद मांगता है। तभी कबूतर उसे उठाकर एक सुरक्षित जगह पर ले जाता है और उसके शरीर से गोली निकाल दवा देता है और पट्टी कर देता है। थोड़ी देर बाद तोता ठीक हो जाता है, लेकिन कबूतर रोता रहता है क्योंकि किसी ने उसे लायक नहीं